We have been looking, we had begun a series called Blessed. हम जो है एक सीरीज हमने शुरू किया था जिसका मेन शीर्षक था धन्य. And we have been looking at these verses for the past couple of weeks. और हम इन आयतों से पिछले कुछ हफ्तों से हम इनमें से पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं. Today we are going to look at Matthew chapter 5 verses 5. If you got it on your Bible, just rise up to your feet. We are going to read it together. तो यदि आपके बाइबलों में आपको मिल गया है मत्ती 5:5, तो धन्य कृपया अपने स्थान में खड़े होए एक साथ पढ़ेंगे. Please make sure you bring your Bible to church. कृपया इस बात को ध्यान रखिए कि आप अपने बाइबल को चर्च में ले आए. Don't read it on your phone, don't read it on your iPad, don't read it on any other electronic devices. We have church, India has given us a freedom to read the Bible. और कृपया आपके फोन में या आपके आईपैड में या कोई भी ऐसे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से बाइबल ना पढ़े, क्योंकि भारत में हमें बाइबल उठा के चलने का एक स्वतंत्रता प्रभु ने दिया है. As long as we have this freedom, let's use this freedom. Matthew chapter 5 verses 5, you're going to read it together. और मत्ती 5:5 एक साथ पढ़ेंगे. Blessed are the meek, for they will inherit the earth. Once again, blessed are the meek, for they will inherit the earth. You may all be seated. सब अपने स्थान में बैठ जाए. As I had mentioned before, the Beatitudes, this portion, this section is known as the Beatitudes. और ये पहले जैसे मैंने बताया, ये जो भाग है बाइबल में, इसके यीशु ने जो बातें बताई है, इसको हम अंग्रेजी में Beatitudes कहते हैं. One person has said it as beautiful attitudes that we need to have. और किसी ने इसको इस प्रकार समझाया है, इसका मतलब है कि सुंदर गुण जो हम में दिखना चाहिए. And every phrase that Jesus begins to, every phrase of blessed that Jesus begins to say has three parts. और हर एक लव्स जहाँ यीशु धन्य है से शुरू करते हैं, उसके तीन भाग होते हैं. First is a declaration, you're blessed. और पहला ये ऐलान है कि आप धन्य हैं. Second is a condition that is required to call you blessed. और दूसरा एक शर्त है जिसकी जरूरत है कि जो पूरा करे तो ही आप धन्य होते हैं. And the third is the assured promise if you fulfill the condition. और तीसरा भाग जो है वो एक प्रतिज्ञा है कि जो ये यदि आप इस शर्त को पूरा करते हैं तो आप इस आपको ये प्रतिज्ञा जरूर मिलता है. Beautiful attitudes will be pursued by a promise that God gives each one of us. और जो सुंदर गुण जो हमें ये है ये will be given a promise. It will be followed by a promise. The beautiful attitudes will be followed by a promise. जो सुंदर गुण हमें जब दिखेंगे, तब उसके साथ ये प्रतिज्ञा पूरी होएगी. You know, we call him as a father of the nation. He is known as Mahatma Gandhi. हम महात्मा गांधी को हमारे राष्ट्र के पिता समझते हैं. He praised this statement of Jesus. He praised the statement of Jesus. और वो यीशु के इन लफ्जों की वो तारीफ करते हैं. He considered the New Testament and particularly the Sermon on the Mount as part of his scriptures. और उन्होंने नए नियम को और खासकर ये पर्वत के ऊपर जो यीशु ने ये जो आज्ञाएं दी, इस बात को वो उन्होंने अपना व्यक्तिगत रूप में उनका ये समझा. One of his friends, when he was studying, gave him a Bible and he promised his friend that he would read the Bible. और उनके एक मित्र ने उनको ये बाइबल को दिया और उन्होंने कहा कि मैं बाइबल जरूर पढूंगा. And because he made the promise to his friend, he would read. He began to read the Bible. और क्योंकि उन्होंने अपने मित्र से ये वायदा किया था कि मैं बाइबल जरूर पढूंगा, तो वो बाइबल पढ़ने लगे. As he began to read the Bible, he came upon Matthew. और जैसे वो बाइबल पढ़ रहे थे, वो मत्ती के सुसमाचार. And he said, I don't know about Old Testament, I don't know about the rest of the New Testament, but the Sermon on the Mount, I love this. और उन्होंने कहा कि पुराने नियम मुझे समझ नहीं आ रहा, नए नियम के बाकी भाग समझ नहीं आ रहा, लेकिन जो जो ये जो बात जो प्रभु यीशु ने मत्ती 5 में कही है, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है. He called himself as a sermon on the mount Christian. और उन्होंने खुद को मत्ती 5 का क्रिस्ती बुलाया, मत्ती 5 का मसीह. And many of his ideas was influenced by Matthew chapter 5. और उनके बहुत सारी जो उनके विचार हैं, उनके तरीके हैं, वो सब इस मत्ती 5 से शुरू हुई हैं. And when he begins to read, when he begins to say that a rose does not need to preach. और वो ऐसे कहने लगे कि गुलाब जो है, गुलाब को प्रचार करने की कोई जरूरत नहीं है. It simply needs to spread its fragrance. उसको सिर्फ उसका जो सुगंध है, उसको वहाँ पे फैलाना ही है. And that fragrance is the message or the sermon of that of the rose. और वो जो सुगंध, गुलाब का सुगंध ही उसका प्रचार है या उसका संदेश है. Unfortunately for him, he did not believe in the entirety of the word of God. लेकिन अफसोस की बात ये है कि पूरा वचन उन्होंने ग्रहण नहीं किया. But he was influenced by the word of God.
honor. Especially this phrase, blessed are the meek. और खासकर ये जो लफ्ज है यीशु कहते हैं कि धन्य है वे जो नम्र है. What meekness is often considered as a weakness. नम्रता जो है अधिकतर उसे कमजोरी समझा जाता है. Can you tell me two animals that are often associated with that word meek? क्या आप मुझे दो जानवरों का नाम बताएंगे जिसको हम नम्र के साथ जुड़े हुए हैं? Meek as a donkey, okay, all right. गधे के समान नम्र. Meek as a lamb, a sheep, okay. एक मेमने के समान नम्र. Anyone else? Meek as a mouse. अच्छा एक चूहे के समान नम्र. In English phrase, these are meek as a mouse and meek as a lamb is two phrases that are very often used. अंग्रेजी में ऐसे दो लव्स है जिसमें कहते हैं कि चूहे के समान नम्र और मेमने के समान नम्र. And both of these are not actually a praise, but it is more like an insult. और ये दोनों जो बातें हैं ये उनकी तारीफ करते हुए नहीं कहते हैं. कोई किसी भी व्यक्ति के बारे में अगर ये कहते हैं तो उनको नीचे दिखाने के लिए. Why is a mouse meek? एक चूहा नम्र क्यों है? Because it's fearful, it's afraid. क्योंकि वो डरपोक है, उसे डर लगता है. It's afraid of its own shadow, it's afraid of any noise, it suddenly sprints, it suddenly runs away. और वो उसको अपने ही जो छाया है उसे देख के डर लगता है, हर चीज से डर लगता है, देखते ही वो भागता है. How about a lamb? और एक मेमना कैसा? What is so particular about a lamb? एक मेमना की खासियत क्या है? It will follow you all the days of your life. It will keep quiet and listen to everything that you say and just obey you. आप जहाँ कहीं भी जाएंगे वो आपके पीछे पीछे चलेगा. वो कुछ भी नहीं बोलेगा. कुछ भी आप करोगे वो कुछ बोलता नहीं है. Blind obedience. उसे कहते हैं कि अंधे होकर आज्ञाकारी होना. But in this verse, लेकिन इस आयत में, this is not a weakness. ये एक कमजोरी नहीं है. In this verse, इस आयत में, this is not something to put us down. ये हमें नीचा दिखाने के लिए नहीं. It is not something to make us quiet. ये हमें शांत करने के लिए, चुप करने के लिए नहीं है. Meekness in this word is God's strength under God's control. और इस आयत में पर जो नम्रता है वो परमेश्वर का सामर्थ, परमेश्वर के अधीन में. Power demonstrated without undue harshness. इसका मतलब यह है कि शक्ति ऐसे सामर्थ का ऐसा एक दिखावा या शक्ति का ऐसा एक दिखावा जिससे और किसी को कोई चोट ना लगे. It is power, tremendous power under control. यहाँ पे बहुत अधिक शक्ति है लेकिन वो नियंत्रण में है. That is what Jesus, the phrase that Jesus was using, it is basically suggesting not weakness, he was suggesting control, he was suggesting power. यीशु जो यहाँ पे कहते हैं इस नम्रता का मतलब कमजोरी नहीं लेकिन ऐसा सामर्थ जो काबू में है. And the picture that he is giving is of wild horses. और यहाँ पे यीशु एक चित्र दिखा रहे हैं और वो चित्र है जंगली घोड़ों का. Through that one word meekness, he's trying to show wild horses who are looked and caught by the masters and brought into a place of subjection. और इस चित्र से यीशु वहां पे ऐसे एक चित्र दिखाते हैं कि जंगली घोड़े जिसको पकड़े जाते हैं और उनको लाके नियंत्रण में लिया जाता है. When a horse trader, he goes and he looks for wild horses. और जो ऐसा व्यापारी जो घोड़ों का व्यापार करता है वो जब घोड़े को पकड़ने जाता है वो जंगली घोड़ों को ढूंढता है. They look for the most wild, the most fierce and most fierce horses. वो ऐसे घोड़े को ढूंढता है जो सबसे ज्यादा जंगली, सबसे ज्यादा शक्तिशाली हो. The most powerful horse, he will go and he will catch that horse. वो सबसे शक्तिशाली घोड़े को जाके पकड़ता है. And then he begins to train the horse. और फिर वो उसको ट्रेन करता है, काबू में लाता है. He trains the horse for the purpose of war. और वो उसको नियंत्रण में लाता है, उसको इस प्रकार से ट्रेन करता है ताकि उसको युद्ध में इस्तेमाल किया जाए. Once this wild horse is trained. और एक बार जब ये नियंत्रण में आ जाता है, the entire power of the horse is focused on war. और उस घोड़े का पूरा शक्ति जो है एक ही जगह पे केंद्रित है और वो है युद्ध. एंड एट द सेम टाइम इट इज वेरी जेंटल विथ इट्स राइडर. The rider. It is very gentle with the rider. लेकिन उसी समय वो अपने ऊपर बैठने वाले जो व्यक्ति है जो उसको नियंत्रण करता है उसके प्रति वो नम्र है. This tamed horse, when he hears a sound of war.
और ये यही जो घोड़ा जब वो युद्ध का आवाज सुनता है, you see when they have when they face war, you know what happens normally? जब वो युद्ध का सामना करता है तो साधारण तौर पे क्या होता है? The enemy will always try to frighten the other person by sound. जो जो शत्रु है वो सामने वाले व्यक्ति को आवाज के जरिए डराने की कोशिश करता है. And horses normally are afraid very quickly by sound. और जो घोड़े हैं वो जल्दी से आवाज को सुनकर डरते हैं. And so they also want to show the size of the army, and so they will begin to make a certain noise with their weapons of war. और वो अपने सेना के जो शक्ति है दिखाने के लिए, प्रभाव दिखाने के लिए वो क्या करते हैं? एक प्रत्येक प्रत्येक रीति से आवाज करने की आवाज बनाते हैं. But a tamed horse, a meek horse, begins to listen to the sound of war and does not get afraid, but gets begins to be prepared. लेकिन एक ऐसा घोड़ा जो नम्र बन चुका है, जो उसका नियंत्रण कर जिसको नियंत्रण में ला दिया है, वो इस आवाज को सुनकर डरता नहीं है, वो अपने आप को तैयार करता है युद्ध के लिए. That is why Jesus says meekness will inherit, not lose, inherit the earth. और इसीलिए यीशु कहता है जो नम्र है वो पृथ्वी को के अधिकारी होंगे, वो पृथ्वी को खोएंगे नहीं, वो अधिकारी होंगे. That is why Paul begins to say, when I was with you I was very meek, but when I'm far from you I'm very harsh. It is because I want to bless you. और इसीलिए ये पौलुस कहता है कि जब मैं तुम्हारे साथ था तब मैं तुम्हारे साथ नम्र रहा, लेकिन क्योंकि मैं अभी तुमसे दूर हूँ मैं तुमसे कठिन रीति से बात करता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि तुम बच जाए. The meekness that is spoken of here is power under control to inherit, to get something from the Lord. यहाँ पे जो नम्रता यीशु कहते हैं वो एक ऐसी नम्रता है जिसका मतलब ऐसे होता है कि जो सामर्थ है, जो शक्ति है, जिसको नियंत्रण में लाया गया है. There are two people in the Bible who are mentioned as meek. बाइबल में दो लोगों के बारे में लिखा है कि वे नम्र थे. Anybody? Can you tell me who is the two persons in the Bible who are mentioned as meek? Moses, Numbers chapter 12 and verses 3. और गिनती का पुस्तक 12वें अध्याय का 3रे आयत में मूसा के बारे में लिखा है कि वो नम्र व्यक्ति था. Now you should read this verse very wonderfully. It's beautiful. और इस आयत को ध्यान से पढ़े, बहुत ही सुंदर है. Can somebody just read it out very quickly, only in English? What does it say? What does it say? How does it begin? Now. No, it begins with a bracket. It begins with a bracket. It's all. It's most. You must understand. Moses is writing the scripture. अब देखिए यहाँ पे जो लिखा है ये आयत, इसको ब्रैकेट में लिखा है. He is saying, listen, Moses was a very humble man, but he's writing it in bracket. Listen, you can ignore it. It is written by me. और मूसा खुद इसको लिखता है और वो ब्रैकेट में लिखता है कि अब ये जो व्यक्ति मूसा है वो नम्र स्वभाव का था और उसको उसने ब्रैकेट में डाल दिया कि आप चाहे तो आप इसे ना पढ़ो. You look at the story that Moses is writing over there. और आप देखिए यहाँ पे मूसा कहानी क्या लिखता है. Numbers chapter 12 verses 1 and 2, you understand the context of why Moses calls himself meek or humble. और यहाँ पे देखिए गिनती का पुस्तक 12 उसका 1 और 2 पढ़ेंगे तो आप समझ सकते हैं कि मूसा अपने आप को नम्र क्यों कहता है. I'm not going to read the verse, I'm just going to tell you the story. मैं आयत को नहीं पढ़ूंगा, मैं सिर्फ आपको कहानी बताना चाहूंगा. Miriam and Aaron, who were brother and sister to Moses. मूसा के भाई और बहन जो मिरियम और हारून थे. They begin to criticize Moses. वो मूसा के विरोध में बात करने लगे. In the second verse, they begin to say, "Has God only spoken through Moses?" और दूसरे आयत में हम पढ़ सकते हैं वो कहते हैं कि उन्होंने कहा क्या यहोवा ने केवल मूसा ही से बात की है? They begin to call and talk about Moses behind his back and on his face. और वो मूसा के बारे में उसके पीठ पीछे बोलने लगा और उसके मुंह पे ही बोलने लगा. And Moses kept quiet. और मूसा चुप रहा. Moses kept quiet. मूसा बिल्कुल चुप रहा. There are two things that I want to point out today from. One is meekness in circumstances we face. और दो बातें मैं आपके सामने ले आना चाहूंगा. पहली बात ये है कि नम्रता हमारे परिस्थितियों के आधारित, जिस परिस्थिति को हम सामना करते हैं उसमें नम्र रहना. It does not mean we have to be quiet every time. इसका मतलब ये नहीं है कि हर समय हम चुप रहे. We are not called to be meek as a lamb. हमें एक मेमने के समान चुप रहने के लिए प्रभु ने नहीं बुलाया. We are called to be meek as a trained horse who is ready for war. हमें प्रभु ने नम्र, एक ऐसे घोड़े के समान नम्र होने को बुलाया है जो युद्ध के लिए तैयार है. When Moses' ministry was being criticized, जब मूसा के सेवकाई को लोग
उसके सामने उंगली उठाने लगे। When his family life was being criticized, जब मूसा के पारिवारिक जीवन के सामने लोग दोष बोलने लगे। Now God had given a commandment that Moses, the Israelites were not supposed to marry outside of their own tribe. अब मूसा परमेश्वर ने एक आज्ञा दी थी कि जो यहूदी लोग अपने गोत्र को छोड़कर बाहर किसी से शादी ना करें। Moses, at a time when he was away from the Lord, he got married to somebody who was outside of his tribe. लेकिन जब मूसा प्रभु से दूर जब चला गया था उस समय अपने ही अपने जन से बाहर जाके उसने विवाह किया था। But then God still goes and picks him and says, "Lead the Israelites, lead my people." लेकिन तो भी परमेश्वर उसको फिर से जाके चुनता है और उसे कहता है कि तू मेरे लोगों का अगुवाई करेगा। I love this God. मैं इस परमेश्वर को बहुत प्रेम करता हूँ। Because despite my failures, He chooses me to lead people. क्योंकि मेरे गलतियों के बावजूद वो मुझे चुनता है ताकि मैं लोगों को अगुवाई करूँ। For 40 years, Moses was in the desert, away from the call of God. वो 40 वर्ष तक परमेश्वर के बुलाहट से दूर था, वो रेगिस्तान में था। After 40 years, God goes and calls Moses, a man who had left Egypt, a man who had left the call of God, a man who had married a person God said should not marry, a man who was married into a high priestess, a priest's house. Him God calls again. लेकिन 40 साल के बाद परमेश्वर उसी व्यक्ति के पीछे जाता है जो मिस्र छोड़कर चला गया था, परमेश्वर की बुलाहट छोड़कर चला गया था, उस व्यक्ति से शादी करता है जिसको प्रभु ने शादी करने से मना किया था, उस ऐसे परिवार में जाके शादी करता है जहां का जिसका पिता जो है महापुरोहित था, लेकिन प्रभु उसी को चुनता है। God goes and says, "Come, Moses, I want you to lead the Israelites." प्रभु उसको चुनता है और कहता है, मूसा तू आ, मैं चाहता हूँ कि तू इस इस्राएलियों को अगुवाई करे। When he started getting popular, when he started seeing miracles in his life, when he started seeing the hand of God in his life. लेकिन जब वो उसका नाम जब बढ़ने लगा, जब लोग उसके जीवन में उसके जरिए अचंभित काम देखने लगे, his brother and his own sister began to criticize him. उसके खुद उसका अपना भाई और उसके अपनी बहन उसका उसको नीचे दिखाने की कोशिश करने लगे। Sometimes you will, not sometimes, you will face criticism from people if you obey the Lord. यदि आप परमेश्वर का आज्ञा का पालन करेंगे तो आपके विरोध में लोग जरूर बोलेंगे। You will face criticism if you obey the words of the Lord. यदि परमेश्वर का बोलना यदि आप मानोगे तो जरूर आपके खिलाफ बोलने वाले खड़े होंगे। But when they begin to criticize you because of the word of God, लेकिन परमेश्वर के वचन के कारण जब वो आपके खिलाफ बोलते हैं, यू शुड जस्ट रिमेन क्वाइट, आपको सिर्फ चुप रहना है। लेट गॉड हियर देयर वर्ड्स, प्रभु को उनके शब्दों प्रभु के कान में पहुंचने दे। यू रीड दैट सेकंड वर्स, द लास्ट पार्ट, एंड इट सेज एंड द लॉर्ड, द सेकंड वर्स इट सेज एंड द लॉर्ड हर्ड इट। और दूसरे आयत के आखिर में ऐसे लिखा है, उनकी यह बात यहोवा ने सुनी। इफ यू हियर क्रिटिसिज्म इट डज नथिंग टू यू, यदि लोग आपके खिलाफ बोलते हैं तो आपको कुछ नहीं होगा। इफ योर पीपल हियर क्रिटिसिज्म अबाउट यू, इट डज नथिंग टू यू, यदि लोग आपके और लोग जब इनकी बातों को सुनेंगे तो भी आपको कुछ नहीं होगा। बट वेन गॉड हियर्स अ क्रिटिसिज्म अगेंस्ट यू, देन गॉड बिगिंस टू वर्क। लेकिन जब यहोवा आपके खिलाफ जो बुरी बातें लोग बोलते हैं, जब यहोवा वो सुनेगा तो प्रभु आपके लिए खड़ा हो जाएगा। यू नो व्हाट गॉड डज, ही सेज, "Aaron, Miriam, come here, stand in my presence." आप जानते हो परमेश्वर क्या कहता है, वो कहता है हारून और मरियम मेरे पास आइए, मेरे सामने खड़े हो जाइए। ही सेड, "How dare you talk about my son, my child Moses?" और परमेश्वर कहता है कि तुम्हारी इतनी सामर्थ कैसे हुई कि मेरे पुत्र मूसा के खिलाफ तुम कैसे बोलने लगे? How, why were you not afraid to speak against my servant Moses? और मेरे चुने हुए व्यक्ति मूसा के खिलाफ बोलने से तुम डरे क्यों नहीं? God begin wants to tell some of us right now. हमें से कुछ लोगों से प्रभु यही बात करता है। When you go through circumstances because of, listen very carefully, because of the word of God. यदि परमेश्वर के वचन के कारण यदि आपके जीवन में इस प्रकार की परिस्थिति आती है, नॉट बिकॉज ऑफ योर ओन विजडम, आपके बुद्धि को प्रयोग करने के कारण अगर परिस्थिति वैसी हो जाती है, उसकी बात मैं नहीं कर रहा, बिकॉज ऑफ द वर्ड, ओबीडियंस टू द वर्ड ऑफ गॉड, पीपल बिगिंस टू क्रिटिसाइज यू। लेकिन परमेश्वर के वचन को आज्ञा करने के कारण यदि लोग आपके खिलाफ बोलते हैं, दैट criticism will be heard by your father in heaven. वो जो शब्द है वो परमेश्वर सुनेगा। Somebody say amen.
कोई आमीन कहे. Amen. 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 That criticism, your father in heaven hears it. वो शब्द परमेश्वर के कानों तक पहुंचेगा. And the Bible says the anger of the Lord burnt against them. और बाइबल में लिखा है कि परमेश्वर का क्रोध उनके खिलाफ खड़ा हुआ. In the ninth was the anger of the Lord burnt against them. तब यहोवा का कोप उनके ऊपर भटका. Many times when you get angry, it does nothing for you. जब आपको गुस्सा आता है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता. But begin to be meek. लेकिन नम्र होना शुरू करें. Begin to allow your circumstances not to define you, but let your knowledge of God define you. आपके परिस्थिति आपके बारे में ना बताए, लेकिन आपका जो परमेश्वर के प्रति बारे में जो आपका ज्ञान है, आपका जो समझ है, वो आपका रूप दिखाए. The second person it talks about, it is in Matthew, it is about Jesus. और दूसरा व्यक्ति जिसके बारे में वचन में नम्र लिखा है वो है यीशु. You go to Matthew chapter 11 verses 28 to 30. मत्ती 11 का 28 से 30 तक पढ़े. You read, you go and go home and read it. It says, "Come to me, all you who are heavy, weary and burdened, and I will give you rest." और आप घर जाके भी पढ़ सकते हैं. वहाँ लिखा है, परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूँगा. The 29th verse, he says, "I am gentle and humble in heart." और 29वें आयत में यीशु कहता है, क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ. You see, Jesus is describing himself. यहाँ पे यीशु अपने आप का वर्णन करता है. I have always had a struggle with this word. मुझे इस आयत से हमेशा समझने में थोड़े हमेशा कठिन लगा. Because Jesus is calling those who are tired. यहाँ पे यीशु जो है बोझ से दबे हुए लोगों को बुला रहा है. Those who labor. जो परिश्रम करते हैं उनको बुला रहा है. Those who are burdened. जो बोझ से दबे हुए. And what is he doing? और फिर वो क्या कहता है? He's putting a yoke upon us. और वो उनके ऊपर जुआ रखता है. He's putting a new burden upon. एक नया बोझ रख रहा है. Many times we use half the word, half this verse. हम कई बार क्या करते हैं, इस आयत का आधा लेते हैं. We say, "Come, all of you who are burdened, all of you are tired. Come, and Jesus will give you rest." और हम हमेशा ये कहते हैं कि हे सब परिश्रम करने वालों, बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूँगा. No, Jesus says, "I will give you a new yoke. I will give you a new burden." लेकिन उसके बाद यीशु कहता है कि मैं तुम्हें मेरा जुआ दूंगा और मैं तुम्हें एक नया मेरा जो बोझ है वो तुम्हारे ऊपर रखूंगा. I struggled with this verse till I saw stray cattle in India. और मैं इस बोझ से इस आयत से हमेशा समझने में मुझे संघर्ष हुआ जब तक मैं यहाँ उत्तर भारत में ऐसे जानवरों को जो आवारा जानवर जो आवारा गाय भैंस जो है ऐसे देखते हैं. You see, it does not have an owner. उनको अधीन में रखने के लिए कोई व्यक्ति नहीं है. It eats what is it eats what it wants. It does what it wants. It troubles everyone that it wants. उसे जो चाहिए वो खाता है, जहाँ चाहिए वो सो जाता है, जिसको चाहिए वो परेशान करता है. It becomes a big struggle for everybody who's driving on the road. जो सड़क पर जो गाड़ी चलाते हैं उनके लिए बहुत बड़ा परेशानी का कारण बनता है. But that same animal is a great blessing for many people when it has a master. लेकिन वही जानवर जब वो अनेक लोगों के लिए आशीष के कारण तब बनता है जब उसका एक मालिक हो. Jesus begin to say, "I want to give you a yoke." यीशु कहता है, मैं तुम्हें मेरा जुआ देना चाहता हूँ. What is a yoke? जुआ क्या है? It is God's direction. वो परमेश्वर का direction. दिशा निर्देश है. Because when a yoke is placed upon an animal, जब एक जुआ किसी जानवर के ऊपर रखा जाता है, it is directed by its master in the field for a great purpose. क्यों उस जानवर को उसका जो मालिक है एक प्रत्येक उद्देश्य के साथ उसको उस खेत में लिया जाता है. It has to work with other animals to work in the field. उस खेत में काम करने के लिए उसे दूसरे जानवर के साथ एक साथ मिलकर काम करना जरूरी है. It begins to be a blessing only when it comes under a master. वो एक आशीष का कारण सिर्फ तभी बनता है जब एक मालिक के अधीन में आता है. When God, Jesus says, when you are tired and you are burdened, it is because you have had a wrong master. और यीशु कहता है कि आप इसीलिए थके हुए हो, इसीलिए परिश्रम करते हो, क्योंकि आपका जो मालिक है वो एक गलत मालिक है. But me, I am your master. Let me be your master. लेकिन मेरे पास आओ, मुझे आपका आपके ऊपर अधिकार करने दो, मुझे आपका मालिक बनने दो. I am gentle. And I am humble. मैं नम्र हूँ, मैं दीन हूँ. You see, many times we say, "Come to Jesus, be born again." हम ये अक्सर लोगों से कहते हैं, यीशु के पास आओ, नए सिरे से जन्म लो. And I've said this before.
Jesus has mentioned that only one time in the Bible. और मैंने ये पहले भी बोला है, यीशु ने नए सिरे से जन्म लेने के बारे में सिर्फ एक ही बार पूरे बाइबल में बताया है. The biggest doctrine that we have in Christianity, come and be born again. और हमारे मसीही इस पूरे इसमें सबसे बड़ा जो हम सिखाव लोगों को सिखाते हैं कि आओ नए सिरे से जन्म लो. It has been written only once in the Word of God. एक ही बार वचन में लिखा है. After that, after giving birth, will we leave a child as it is? क्या नए सिरे से जन्म लेने के बाद या तो फिर क्या जन्म देने के बाद एक बच्चे को हम ऐसे ही छोड़ देते हैं क्या? Do we leave a child as it is? क्या एक बच्चे को हम ऐसे ही छोड़ देते हैं? Or will we begin to clean and train the child? या तो फिर क्या हम उसे साफ करके उसको सिखाने की कोशिश करते हैं? Today many children are there in church who are orphaned or who have no fathers and mothers. और आजकल कलीसियाओं में बहुत ऐसे बच्चे हैं जो नए सिरे से जन्म लिए हैं, उनकी ना सफाई हुई है ना उनको ट्रेन किया जाता है. If you discipline them, they will leave the church. यदि आप उनको उनको सिखाने की कोशिश करें तो वो कलीसिया छोड़के भाग जाएंगे. If you they will move from one church to another church to another church. वो एक कलीसिया छोड़के दूसरा कलीसिया, वो छोड़के तीसरा कलीसिया भागते रहते हैं, कूदते रहते हैं. And they will always blame other believers. और वो दूसरे विश्वासियों को दोष लगाते हैं कि उनके कारण. Or they will blame the pastor. या तो फिर पास्टर का दोष लगाते हैं कि पास्टर के कारण. But what does Jesus say? लेकिन यहाँ यीशु क्या कहते हैं? I do realize that there are bad pastors. मैं इस बात को समझता हूँ, ग्रहण करता हूँ कि दोषी पास्टर लोग भी हैं, गलत पास्टर लोग भी हैं। And as a pastor, I tell you, I am human. I bleed just like you. और मैं आपको कहता हूँ कि मैं भी एक मनुष्य हूँ, एक इंसान हूँ, मैं भी गलतियाँ करता हूँ। But when you come under the yoke of Jesus, लेकिन जब आप यीशु के जुए के नीचे आते हैं, you also come under the yoke, under the fellowship of a local church. तो उसी वक्त आप एक स्थानीय कलीसिया के एक संगति में जुड़ते हैं. It is only through the local church that we can actually begin to be a blessing. आप एक स्थानीय कलीसिया के भाग होकर ही आप एक आशीष के कारण बन सकते हैं. You read the Bible. आप बाइबल पढ़े. Every book in the New Testament. नए नियम के हर एक किताब में. And in the Revelation when Jesus begins to speak to the churches. और प्रकाशित वाक्य में भी जब यीशु कलीसियाओं से बात करता है. It is to local churches. वो हर जगह स्थानीय कलीसिया से बात करता है. It is not to believers who have no churches. वो ऐसे विश्वासियों से बात नहीं करता जिनके कोई चर्च Take a yoke upon you, Jesus says. यीशु कहते हैं आपके ऊपर एक जुआ उठाओ. I am gentle. मैं नम्र हूँ. I will give you direction in your life. मैं तुम्हें एक निर्देश दूंगा, एक दिशा दिखाऊंगा आपके जीवन के लिए. The second thing that he mentions, I will give you a yoke and I will give you a burden. अब दूसरा यीशु कहता है कि मैं तुम्हें जुआ भी दूंगा, मैं तुम्हें एक बोझ भी दूंगा. Why a burden? बोझ की क्या जरूरत है? I mean, I'm getting out of. I want to get out of burdens. मैं चाहता हूँ कि मैं बोझ से बाहर निकलूँ. You know, many times when we call people to Christ. हम कई बार जब लोगों को मसीह में बुलाते हैं, we tell them, "Come, Jesus, salvation is free." हम कहते हैं, आ जाइए, जो उद्धार जो है वो मुफ्त है. You don't have to do anything. आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है. Come as you are to church. आप जैसे हैं वैसे कलीसिया में आ जाएं. That is why we have so many dirty children in church. इसीलिए कलीसिया के अंदर बहुत ही गंदे बच्चे हैं. Do you know what dirty children is? आप समझते हो गंदे बच्चे का क्या मतलब? Children who have no parents to discipline them, correct them. ऐसे बच्चे जिनके माँबाप नहीं हैं, जिनको कोई सिखाए. A parent will discipline the child. माँबाप जो है बच्चे को discipline करते हैं. Will keep burdens upon the child. बच्चे के ऊपर जुआ रखते हैं, बोझ रखते हैं. Why does a master keep a burden on the ox? और एक बैल के ऊपर जो उसका मालिक है वो बोझ को क्यों रखता है? Because only when a burden is placed, then does the animal have a purpose in life. क्योंकि उसके ऊपर जब बोझ रखा जाता है, जुआ रखा जाता है, तभी उसका एक उसके जीवन का उद्देश्य होता है. You see, there is a difference between a slave and a son. देखिए एक एक दास और एक पुत्र के बीच में अंतर है. When we call people to Jesus, जब हम लोगों को यीशु की ओर बुलाते हैं, we tell them that they will come into sonship with Jesus. हम कहते हैं हम पुत्रत्व के अंदर प्रवेश होते हैं. When you are a slave, you have so many rules. जब आप एक दास हैं, बहुत सारे नियम होते हैं. What is the difference between the rules given to a son and a slave? एक दास को जो नियम दिया जाता है और एक पुत्र को जो नियम दिया जाता है, उस
दोनों के बीच में अंतर क्या है? A slave is given a rule to get a work done. और एक दास को नियम इसलिए दिया जाता है ताकि उससे काम पूरा होए. Rules are given to sons for the safeguarding of the inheritance. लेकिन पुत्र को जो पुत्र लोगों को जो नियम दिया जाता है वो इसलिए है ताकि उनका जो वारिस है उनका जो अधिकार है उसे वो संभाल के रख पाए. Once upon a time we were slaves to sin. एक समय ऐसा था जब हम पाप के दासत्व में थे. Now we enter into sonship with Jesus. लेकिन अब हम यीशु के साथ पुत्रत्व में प्रवेश हुए हैं. There is no middle ground. इसके बीच में कोई जगह नहीं है. You can either be a slave and under the rules of a slave. आप चाहे तो एक दास के समान दास के नियमों के अधीन रह सकते हैं. Or you can come under sonship and be under the rules of a son, of a father. या तो फिर आप पुत्रत्व में प्रवेश होकर पिता के नियमों के बीच अंदर रह सकते हैं. When Jesus puts a burden upon us. जब यीशु हमारे ऊपर एक बोझ रखता है. There is a purpose in life. उसके अंदर जीवन के बारे में एक उद्देश्य. You know what is a purpose? आप जानते हो हमारा उद्देश्य क्या है? Go ye into all the nations and preach the gospel. और उद्देश्य ये है कि आप जाए और हर एक देश में जाकर सुसमाचार का घोषणा करें. That is inheriting the. That is what it means to inherit the earth. और उसी का मतलब होता है कि सारे पृथ्वी का अधिकारी होना. Blessed are the meek because they have taken the yoke and the burden of Jesus. धन्य है वे जो नम्र हैं क्योंकि उन्होंने यीशु का जुआ और यीशु का बोझ को उठा लिया है. When we take the yoke and we take the burden, we understand the direction, we understand our purpose. जब हम जुआ को उठाते हैं, बोझ को उठा लेते हैं, तब हम हमारे हमारा हम हमारा दर्शन हमारे सामने साफ हो जाता है. And our purpose in life. और हमारे जीवन का उद्देश्य साफ हो जाता है. And to those people, Jesus says, you are blessed. और वैसे लोगों को यीशु देखकर कहते हैं, आप धन्य हैं. You will inherit the earth. आप पृथ्वी के अधिकारी बनेंगे. We are not called to live as poor people in this world. इस संसार में परमेश्वर ने हमें कंगाल होकर रहने को नहीं बुलाया. What does it mean? इसका क्या मतलब हुआ? It does not mean money. इसका मतलब धन से जुड़ा हुआ नहीं है. It is understanding we are living here in this world as ambassadors. इसका मतलब ये है कि ये समझते हुए जिए कि आप इस संसार में यीशु के राजदूत होकर रहते जीते हैं. All sitting in the prison says all powers and principalities are under the lordship of Jesus. और पौलुस जब कारागर में है वो उस वक्त कहता है कि सारा अधिकार सारे अंधकार के हर अधिकार भी यीशु के अधीनता के नीचे है. How can you see the authority of Jesus when you are in a prison? जब आप एक बंदी गृह में बैठे हो बंदे हो तब आपको यीशु का अधिकार कहां से दिखेगा? Because you have understood the meekness of your master. क्योंकि आपने आपके जो जो आपके स्वामी का नम्रता को आपने समझ लिया. And you yourself have become meek before your master. और आपके स्वामी के सामने आप खुद नम्र हो चुके हैं. Jesus was a meek man. यीशु एक नम्र व्यक्ति था. But he was also a very strong man. लेकिन वो एक सामर्थी व्यक्ति था. When he went into the temple, he drove out all the slaves. He drove out all the traders. जब वो मंदिर में गया मंदिर में जितने व्यापार करने वाले थे उनको सब भगा दिया. He looked at all the hypocrites in the temple and he said, "You are all hypocrites." और वहाँ पे जितने फरीसी थे उनको देखकर कहा कि आप सब पाखंडी हैं. Look at Jesus. यीशु को देखे. He was not afraid. यीशु डरपोक नहीं Look था. Look at Paul. पौलुस को देखे. He was not afraid. वो डरपोक नहीं था. He stood before the king and he said, "King, I want you to be saved. Only difference, I don't want the chains that I have on my hand to be on your hand." और वो राजा को देखकर कहता है, हे राजा मैं चाहता हूं कि तू भी मेरा जैसा ही बने सिर्फ फर्क इतना हो कि मेरे हाथ में जो चेन है वो तेरे ऊपर ना रहे. Be a trained horse, a meek as a trained horse ready for battle. एक नम्र एक ऐसे घोड़े के समान नम्र बने जिसको जिसको नियंत्रण करके युद्ध के लिए तैयार किया गया. But when we are filled with the power of God and the meekness of God, I tell you that promise, the inheritance of the earth will come into our lives. लेकिन जब परमेश्वर का सामर्थ्य और परमेश्वर की नम्रता से आप भरे हुए होते हो तो मैं आपसे कहता हूं कि वो जो वायदा है कि पृथ्वी के अधिकारी होंगे वो पूरा होगा. We are not called to live defeated lives. हमें परमेश्वर ने एक हरा हुआ जीवन जीने के लिए नहीं बुलाया. Last verse, 2 Corinthians chapter 13 verses 4. दूसरे कुरिन्थियों 13वें अध्याय का 4वां आयत, चौथा आयत. For to be sure, 13 verses 4, 2 Corinthians 13 verses 4, it says, "For to be sure, he was crucified through weakness."
वह निर्बलता के कारण क्रूस पर चढ़ाया तो गया. He was crucified through meekness, through weakness. निर्बलता के कारण उसे क्रूस पर चढ़ाया गया. As he walked, the Bible says, like a sheep to the slaughter, he was led. बाइबल में लिखा है वो एक मेमने के समान, वो जिसको काटने के लिए ले जाता है उसके समान वो चुप रहा. Like a trained horse to the battle, he was led to the cross. और एक एक ऐसे घोड़े के समान जिसको जिसको काबू में लाया गया है युद्ध के लिए, उसके समान वो क्रूस की ओर बढ़ा. It says he went to the cross. वहाँ लिखा है कि वो क्रूस के ओर खुद गया. Because by the cross he defeated death and the grave. क्योंकि क्रूस के द्वारा उसने मृत्यु और कब्र को हराया है. It says yet he lives by the power of God. और वहाँ लिखा है तो भी परमेश्वर के सामर्थ से वो जीवित है. He went into battle. वो युद्ध की ओर गया. He defeated the enemy. उस शत्रु को हराया. His meekness defeated the enemy. उसके नम्रता ने शत्रु को हराया. And today we as children and sons and daughters of God, we have inherited what Jesus has prepared for us. और इसलिए आज हम जो परमेश्वर के पुत्र और पुत्रियां हैं, हमने यीशु ने हमारे लिए जो तैयार किया उसके वारिस है. We are also weak in him, but we shall live with him by the power of God toward you. हम भी तो उसमें निर्बल है, परंतु परमेश्वर की सामर्थ से जो तुम्हारे लिए है उसके साथ जिएंगे. I tell you, God has not called us to live weak lives. मैं आपसे कहना चाहूंगा, प्रभु ने हमें एक कमजोर जीवन जीने के लिए नहीं बुलाया. Not as a mouse, not as a lamb. एक चूहे के समान, एक एक मेमने के समान जीने को नहीं बुलाया. But as a horse who is ready for battle. लेकिन एक घोड़े के समान जो युद्ध के लिए तैयार. Prepared and disciplined by his master. वो अपने स्वामी के द्वारा जो तैयार किया गया है, जिसको discipline किया गया है. When he hears the sound of war, he does not shy away, but he is ready, knocking his hooves, waiting to enter into war. वो घोड़ा जो युद्ध की आवाज सुनकर डर के भागता नहीं है, लेकिन वो तैयार है, वो युद्ध का सामना करने के लिए अपने आप को तैयार करता है. Because his master Jesus is with him, who he carries the yoke and the burden with him. क्योंकि उसका स्वामी यीशु उसके साथ है और वो यीशु का जुआ और यीशु का बोझ को उसने उठाया हुआ है. Every eye closed for a moment. हर एक आंख बंद हुए. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. धन्य है वे जो नम्र है, क्योंकि वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे. Are you meek? क्या आप नम्र हैं? Am I meek? क्या मैं नम्र हूँ? I ask you today. मैं आपसे पूछता हूँ. Are you inheriting the earth, or has the earth begin to inherit you? क्या आप पृथ्वी के ऊपर अधिकारी हो रहे हैं, या क्या संसार आपके ऊपर अधिकार कर रहा है? The rules of the earth do not dictate how I live. इस संसार के नियम मुझे नहीं बताएगा कि मैं कैसे अपने जीवन को बिताऊं. Because I am not a slave. क्योंकि अब मैं दास नहीं रहा. Because I am a son, the rules of my father dictate how I live. क्योंकि आज मैं एक पुत्र हूँ, मैं परमेश्वर मेरे पिता के नियम को पालन करूँगा कि जो मुझे बताता है कि मैं कैसे जी. Jesus says, I do what I see my father do. यीशु कहता है मैं वो करता हूँ जो मेरे पिता को करते हुए देखता हूँ. How many of you want to say, Lord, I want to be blessed, I want to be meek? आप में से कितने लोग ये कहने तैयार है कि प्रभु मैं धन्य बुलाया जाने तैयार हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं नम्र हूँ. I want you to rise up to your feet, stretch out your hands to the Lord and pray. मैं चाहता हूँ जो ये प्रार्थना करने तैयार है वो अपने स्थान में खड़े हो जाए. Everybody don't have to get up. Only those सभी लोग खड़े ना होए, सिर्फ वही लोग जो ये कहना चाहते कि प्रभु मुझे नम्र बना. Stretch out your hands and say, Lord, make me a war horse. और अपने हाथ को बढ़ाकर प्रभु से कहे कि प्रभु तू मुझे एक युद्ध का घोड़ा बना. Power under your control. एक ऐसा शक्ति जो आपके अधीन में है. Help me to inherit this Chandigarh, oh God. मुझे सहायता कर कि मैं इस चंडीगढ़ को के अधिकारी बनूं. Name your place of work and begin to say, Lord, help me to inherit my place of work. जिस जगह में आप नौकरी करते हैं, जहाँ पे आपका कामकाज है, उस जगह को नाम से बोलकर कहे कि प्रभु इसका अधिकारी मैं बनूं. Say, Lord, I want to inherit my PGI. I want to inherit my office. I want to inherit my college. I want to inherit whatever you're prepared for me. I want to inherit it, Lord. आप जहाँ पे काम करते हैं, प्रभु से कहे, प्रभु मैं PGI को अधिकारी बनना चाहता हूँ, मैं मेरे कॉलेज का अधिकारी बनना चाहता हूँ, मैं मेरे
दफ्तर का अधिकारी बनना चाहता हूँ प्रभु, जहां जिस काम के लिए तूने मुझे रखा है उस काम पूरा करना चाहता हूँ। I want to see Jesus in that place. उस स्थान में मैं यीशु को देखना चाहता हूँ। Just stretch out your hands and pray. Take a moment and just talk to the Lord for a moment. अपने हाथ को बड़ा कर, अपना मुंह खोल कर यीशु से बात करें।